देखिए, अगर आप भी कान के दर्द से परेशान हैं, तो ये खबर आपको आज सीधे डॉक्टर के पास पहुंचा देगी। खबर कुछ ऐसी सामने आई है जिसे जानकर हर कोई हैरान है। आम लोगों को तो छोड़िए, डॉक्टर भी कह रहे हैं कि बाप रे, ऐसा मामला तो उन्होंने पहली बार देखा है। अब इस रिएक्शन से ही आप समझ सकते हैं कि मामला कितना गंभीर हो सकता है। तो बात यह है कि एक महिला के कान में काफी दिनों से दर्द हो रहा था। जब दर्द से महिला परेशान हो गई, तो अचानक ही अपनी कान से अजीबोगरीब आवाज निकलते उसने सुना। तो सीधे डॉक्टर के पास पहुंचती है। उसके बाद जांच करने पर पता चलता है कि महिला के कान में तो घर बनाया जा रहा है। अब ये घर कौन बना रहा है, बताते हैं। तो जिंदा मकड़ी। जी हाँ, महिला के कान में जाकर घर बना रही थी जिंदा मकड़ी, और उसमें बसने की तैयारी कर रही थी। पूरा माजरा आपको आगे के सेगमेंट में आपको हम बताएंगे। अब नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट अजब गजब में, और मैं आपके साथ वंदना पांडे। देखिए, कई बार हमें ऐसी कहानियां देखने और सुनने को मिलती हैं जिसे जानने के बाद भी हम पूरी तरह से हैरान रह जाते हैं। पहले तो हम मानने से इनकार कर देते हैं, लेकिन सच जो है वो तो सच है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक ऐसा मामला देखने को मिला जिसे जानने के बाद डॉक्टर्स भी परेशान हो गए। उनका कहना था कि उन्होंने पहली बार अपनी जिंदगी में ऐसा मामला देखा है। कई बार ऐसा होता है कि सोते हुए कान में कोई कीड़ा मकोड़ा, मच्छर, मकड़ी चला जाता है, जिसके अंदर कान में जाते ही लोग परेशान हो जाते हैं, उनकी हालत खराब हो जाती है। अगर आपको ऐसा लगता है कि ऐसा सिर्फ बच्चों के साथ होता है, तो आप गलत है, क्योंकि कई बार छोटे मोटे जो कीड़े होते हैं वो बच्चों की जगह बड़े समझदार लोगों की कान में घुसकर घर बनाने लग जाते हैं। फिर ऐसी ही घटना सामने आ जाती है जिसके बारे में जानकर लोग हैरान रह जाते हैं। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ है। बता दें कि एक महिला के कान में पहले दर्द हुआ। काफी दिनों से उसने इसे दर्द को झेला, उसे इग्नोर किया। बाद में दर्द जब बर्दाश्त नहीं हुआ, कान से अचानक से अजीबोगरीब आवाजें निकलने लगी, तो फिर वो डॉक्टर के पास जाती है। डॉक्टर भी हैरान हो गए। जांच करने के बाद पता चला कि महिला के कान में मकड़ी ने अपने पूरे परिवार को बसाने की तैयारी कर ली थी, जिस कारण महिला को असहनीय दर्द हो रहा था। महिला 40 साल की है। महिला 40 साल होने के बावजूद भी उसे पता नहीं चला कि उसके कान में मकड़ी जा जाकर अपना हर रोज घर बना रही है। उसके कान में पिछले कुछ दिनों से अजीबोगरीब आवाजें उसके कान में सुनाई दे रही थी, दर्द हो रहा था। महिला की बात सुनकर पहले तो डॉक्टर को लगा कि कोई छोटी मोटी बीमारी होगी, लेकिन जब वो उसने मशीन लगाकर महिला के कान में देखा, तो फिर उनको कान में मकड़ी का पूरा परिवार नजर आया, जो धीरे धीरे महिला के कान को खराब कर रहा था, उसे बीमार कर रहा था। डॉक्टरों ने जब महिला के कान में मकड़ी के जाल को देखा, तो उन्होंने पहले इसे ईयर ड्रम समझा, लेकिन सच कुछ और ही था। जिसके बाद डॉक्टरों ने उस जाल और मकड़ी को महिला के कान से निकाला। डॉक्टर का कहना है कि उन्होंने पहली बार ऐसा मामला अपनी जिंदगी में देखा है, जो किसी के कान में मकड़ी अपना जाल बना रही हो। बाकी ऐसी खबरों से लोगों को सीख लेनी चाहिए। कोई भी छोटी मोटी जो बीमारी है उसे इग्नोर ना करें, डॉक्टर के पास जाए, वरना क्या पता कीड़े मकोड़े अपने घर बसाने के चक्कर में आपका घर बर्बाद कर डाले, यानी कि आपकी जिंदगी खत्म हो जाए, आप बीमार हो जाए। बाकी इस मामले में आप क्या कुछ कहना चाहते हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। वीडियो को शेयर कीजिए। बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।